أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن شانئك هو الأبتر. سامعین محترم، میرے قابل احترام معزز علماء کرام اور میرے استاد مکرم، میں انتہائی سعادت سمجھنا کہ اللہ مینوں اس مقام تے تواڈے سامنے ایک سبق سنان دا موقع عطا فرماندے. حضرات، میرے ذمے جو عنوان لگایا گیا ہے وہ یہ ہے کہ کیا گستاخ رسول دی سزا یا حرمت رسول دے واسطے کیا صرف احتجاج ہی کافی ہے؟ اے عنوان میرے ذمے لگایا گیا ہے. حضرات، جتھوں تک آمینہ دلال جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دی حرمت، آپ علیہ السلام دے احترام دا تقاضا ہے کہ اگر کوئی بدبخت، اگر کوئی ظالم کافر، اگر کوئی بیمان فاجر، کوئی غیر مسلم میرے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام دی شان دے اندر کوئی نازیبا یا گستاخانہ الفاظ استعمال کردا ہے تے مسلمان دا، مسلمان دی مسلمانی دا تقاضا اے ہے کہ مسلمان خاموش نہ بیٹھے. لیکن سوال اے ہے کہ آیا صرف مسلمان نے احتجاج ہی کرنا ہے؟ کیا احتجاج ہی کرنا کافی ہے؟ کیا احتجاج کرنل آمینہ دے لال علیہ السلام والسلام دی محبت دا، آپ علیہ السلام دی حرمت دا حق ادا ہو جائے گا؟ حضرات، آؤ ذرا اللہ دا قرآن سنو. میرے اور تواڈے رب نے، میرے اور تواڈے محبوب پیغمبر جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دی عظمت نو، آپ علیہ السلام دی شان نو، آپ علیہ السلام دے مقام اور مرتبے نو کئی انداز دے اندر اپنے قرآن وچ بیان فرمایا ہے. اور ایک انداز یہ بھی ہے کہ اللہ نے اپنے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام دے خلاف کھلن والیاں زباناں دا جواب آپ دیتا ہے. میرے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام دے خلاف اٹھن والیاں نگاہاں دا جواب رب نے آپ دیتا ہے. میرے پیغمبر علیہ السلام دے خلاف اٹھن والیاں انگلیاں دا رب نے جواب آپ دیتا ہے. جیڑیاں انگلیاں میرے پیغمبر دے خلاف اٹھیاں، رب نے او انگلیاں کٹوا دیتیاں. جیڑیاں نگاہاں میرے پیغمبر دے خلاف اٹھیاں، اللہ نے او نگاہاں تلف کروا دیتیاں. جیڑی قدم میرے پیغمبر دے خلاف اٹھے، رب نے او قدم تیس نیس کروا دیتے. اور جیڑیاں زباناں میرے پیغمبر دے خلاف کھلیاں، رب نے او زباناں بند کروا دیتیاں. اور قیامت تک واسطے رب نے یہ دس دیتا ہے کہ میرے محبوب پیغمبر جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دی عظمت اتنی ہے، شان اتنا ہے، مقام اتنا ہے، مرتبہ اتنا ہے کہ اگر دنیا کا کوئی انسان وہ دے خلاف کوئی دوسرا بات کر دے، وہ دا دفاع کوئی دنیا والا کر دے، کسے دا دفاع کوئی جناب
मौलवी कर दे, किसे दा दिफा कोई सियासतदान कर दे, किसे दा दिफा कोई एमपीए कर दे, किसे दा दिफा कोई एमएनए कर दे, किसे दा दिफा कोई आला कर दे, कोई सियासतदान कर दे, पर मैं कुर्बान जावा आमीना ते लाल जनाब मुहम्मद रसूलुल्लाह तो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इन्ना दा दिफा कर दे ते अर्श वाला रब आप कर दे। और मेरे रब ने किमें दिफा कीते, आओ जरा समात फरमाओ, वक्त की किल्लत सिर्फ 3 मिनट वक्त है, मैं कोई बात तुहाडे गोश गुजार करना चाहना, मैं अपनी गुफ्तगू नु 2-3 हिस्से तकसीम करके तुहाडे सामने रखना चाहना। पहली बात के आप दा दिफा अर्श वाला रब करदा है, काफरा ने मेरे पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम नु बुलान दे अंदाज दे अंदर आप दी गुस्ताखी करना चाही, मेरे नबी नु बुलाना ने ते किमें बुलाना ने आंदे ने राईना राईना, लफ्ज राईना है, ए राईना कह के मेरे पैगंबर अलैहिस्सलाम दी गुस्ताखी करते ने, माना तब्दील करके मेरे पैगंबर दी शान में फर्क पाना चाहते ने। मेरा रब बोले, रब फरमांदा या अय्युहल लज़ीना आमनु ला तकूलू राइना वकूलु अंज़ुरना वस्मऊ वलिल काफिरीना अज़ाबुन अलीम। अल्लाह फरमांदे ने लफ्ज़े राइना बोल के काफर मेरे पैगंबर दी गुस्ताखी कर रहे हैं, लफ्ज़े राइना बोल के काफर मेरे पैगंबर दी शान विच गुस्ताखाना अल्फाज इस्तेमाल कर रहे हैं। ए ईमान वालियो, तुसी राइना कहना ही छड़ दियो, तुसी आज तो बाद लफ्ज़े राइना इस्तेमाल नहीं करना, जो तो मेरे पैगंबर अली सलातु वस्सलाम नु तुसा बुलाना होए ते उन सुर ना क्या करो, राइना ना क्या करो, अल्लाह राइना क्यों नहीं आखना, माना ये दबियो होइए, माना उन सुर ना दबियो होइए, रब्बा राइना क्यों नहीं आखना। फरमाया चूंके इस लफ्ज के अंदर मेरे पैगंबर दी तोहीन दा चांस निकल दे, इस लफ्ज के अंदर मेरे पैगंबर दी तोहीन दा इमकान बंद है, मैं रब ने ओ लफ्ज ही खत्म कर देने जिस लफ्ज विच मेरे नबी दी तोहीन हो सकती है, जिस लफ्ज के अंदर मेरे नबी दी गुस्ताखी हो सकती है। आओ कुरान दा एक और मुकाम सुनो, मेरे पाक पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम गोहे सफा ते चढ़े ने ते आप फरमांदे ने, ए मक्के वालियो कूलू ला इलाहा इल्लल्लाह, कज के बोलो ला इलाहा इल्लल्लाह, ए मक्के वाले ओ ला इलाहा इल्लल्लाह कह दियो, कामयाबी पा जाओगे, अरबो अजम दे मालिक बन जाओगे, कोई गैर नहीं बोलिया, आप अलैहिस्सलाम दा सक्का चचा बोलिया, हमदा तब्बन लगा या मुहम्मद, ए मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तेरे हाथ टूट जान माज़ अल्लाह, इस वास्ते तू सानू इत्थे जमा कीता सी, इस चाचे ने मेरे पैगंबर दी तोहीन की थी है, इस चाचे ने मेरे नबी की गुस्ताखी की थी है, रब आसमाना तो बोले है, तब्बत यदा अबी लहब तब मा अगना अनहु मालहु अमा कसब सयसला नारन जात लहब वम्रातहु हम्मालतल हतब फी जीदिहा हब्लुम मिन मसद। अगर चाचा मेरे नबी दियां गुस्ताखियां करदा है, रब आसमान तो मेरे पैगंबर दा दिफा करदा है। आप जेड़ी मैं आज शुरू दे अंदर पढ़िए, काफर आके आंदे ने ए मुहम्मद सल्लल्लाहु, उची आको उची सल्लल्लाहु
अलैहि वसल्लम, तेरे बेटे दुनिया तो चले गए ने, तेरा कोई बेटा जिंदा नहीं रहा, तेरी तुम माज़ अल्लाह कटी गई है, तेरा नामो निशान माज़ अल्लाह मिट जाना है, तू तुम कटाए तेरा नामो निशान खत्म हो जाना है। जिदों काफरा ने मेरे पैगंबर अली सलातो सलाम नो ताना दिता, मेरे रब ने आसमान तो जवाब नादल फरमा दिता, आवाज आती है इन्ना आतैना कल कौसर फसल्ली लिरब्बिका वन्हर इन्ना शानिअका हुवल अबतर। फरमाया महबूब जी तुसी परेशान ना होवो, तुसी तुम कटे नहीं, तुहाडा नामो निशान नहीं मिटेगा, इन्ना शानिअका हुवल अबतर, ए तुहाडा दुश्मन तुम कटे, ए दा मैं नामो निशान मिटा देंगा। अगर काफर मेरे पैगंबर दी तोहीन करते है, रब आसमान तो अपना कुरान उतार के अपने नबी दा दिफा कर दे, पता लगा अगर काफर मेरे नबी दी तोहीन करन ते नबी अलैहि सलाम दी हुरमत दा दिफा करना एक किदी सुन्नत है अल्लाह दी। सारे बोलो किदी सुन्नत है, गज के बोलो गज के किदी सुन्नत है, अल्लाह दी सुन्नत है। ऐसे वास्ते आज हर मुसलमान अपने पैगंबर दी हुरमत दा दिफा कर रहे है, हर मुसलमान पैगंबर अली सलातो व सलाम दी तरफ उठन वाले अल्फाज दा दिफा कर रहे है, उठन वालियां उंगलियां दा दिफा कर रहे है, और अपने पैगंबर दी असमत नो उजागर कर रहे है, शान नो उजागर कर रहे है। पर जेड़ा मेरा उनवान है ना वो ए वे के क्या आप अली सलाम दा दिफा करने वास्ते क्या सिर्फ एहतजाज ही काफी है, सड़कों से निकलो शोर शराबा करो, नारे लगाओ, ट्रैफिक जाम करो, रस्ते ब्लॉक करो, दुकाना बंद करवा दियो, बाजार बंद करवा दियो, हुर्मत रसूल पर जान भी कुर्बान है नारा लगा दियो, नारा हैदरी लगा दियो, नारा जनाब तकबीर लगा दियो, और जनाब नारा रिसालत लगा दियो, सड़क बाजार बंद कर दियो। और क्या एक कम करम दे नाल मेरे पैगंबर अली सलातो व सलाम दी हुरमत का हक अदा हो जांदा है, क्या एक कम करम दे नाल महज क्या मेरे पैगंबर अली सलाम दा दिफा हो सकदा है। आ जेड़ी बात मैं समझाना चाहना, और लोगो एहतजाज करना चाहिए, लेकिन साडा एहतजाज ओ तो मुअसर होएगा जिदो एहतजाज दे पिछे साडे अमल दे अंदर मुहब्बत रसूल होएगी। जिदो एहतजाज दे पिछे साडे अमल दे अंदर नबी अली सलाम दी सुन्नत होएगी, अज साडा एहतजाज मुअसर क्यों नहीं? किन्ने साल हो गए ने सानू एहतजाज करदे आ, कदी फ्रांस गुस्ताखी कर दे, कदी कोई मुल्क गुस्ताखी कर दे, कदी कोई मुल्क गुस्ताखी कर दे, असी एहतजाज करने आ, सड़क रोड ब्लॉक कर देने आ, और जनाब बाजार बंद करवा देने आ, सारा कुछ करने आ, लेकिन आज तक काफर पास से नहीं आया, आज तक काफर इस काम तो मुड़े आते नहीं, वजह की है? वजह ए है अज असी एहतजाज ते करने आ पर नमाजा कोई नहीं पढ़ते, अज असी एहतजाज ते करने आ दाड़ियां रगड़ के मनाने आ, माफ रखना, अज असी एहतजाज करने आ पर शादियां व्याहां ते ढोलकी भी खड़काने आ, अज असी हुरमत रसूल दा एहतजाज करने आ औरतां नूं बेपर्द बाजारां च भी लैके आउने आ, अज असी हुरमत रसूल दा एहतजाज भी करने आ, सूती कारोबार ऐलानियां करने आ, अज असी हुरमत रसूल दा एहतजाज भी करने आ, चोरियां भी करने आ, अज असी हुरमत रसूल दा एहतजाज भी करने आ, डाके भी मारने आ, अज असी हुरमत रसूल दा एहतजाज भी करने आ, लोकां दीआं इज्जतां नाल भी खेलने आ, अज असी हुरमत रसूल दा एहतजाज भी करने आ, लोकां दे हक भी मारने आ, जुल्म भी करने आ, ज़ियादतियां भी करने आ, एहो ही वजह के रब ने साडे उपर हुकमरान भी ओहो जे मुसल्लत कर दिते ने, साडे उते हकूमत भी ओना लोगां दी बना दिती है, के जिन्ना दा ख्याल है ये
एहतजाज करना दिहाड़ी करना दो दिहाड़े करना त्रै दिन एहतजाज करना सड़क से निकलन गए बाजार बंद करे सड़क ब्लॉक करे उस तो बाद भी ठंडे होके बह जाना तुसी भी चुप करके बह रहो ओए अज तक असी फ्रांस के सफीर नू पाकिस्तान विचों कढ़वा क्यों नहीं सके क्यों नहीं कढ़वा सके पुछो उन्होंने जिन्ना ने फ्रांस दियां सफारतां कबूल कीतियां किथे गए ओ एहतजाज किथे गए उन्हां लोगां दे कतल उन्हां दियां शहादतां जिन्ना हुरमत रसूल वास्ते सड़कां ते गोलियां खादियां केड़े एहतजाज तू करदा फिरना तेरा एहतजाज भी माज अल्लाह सियासत तू एहतजाज करने आईतल बुलाओ जी कैमरे वाले नू आ साड़ी फोटो खिंचवाई जरा आईतल बुलाओ कैमरे वाले नू आ जरा मेरी फोटो खिंच ताके अखबार ते आ जाए मैं भी हुरमत रसूल दे एहतजाज विच आया सा जरा फेसबुक ते चल जाए मैं भी हुरमत रसूल दे एहतजाज विच आया सा ओए अपनियां नीतां खोटियां लेके हुरमत रसूल दा एहतजाज असी करने आ एहो ही वजह है अज तक असी अपने पैगंबर दी हुरमत दा दिफा करन विच कामयाब नहीं हो सके अज भी काफर मेरे नबी दी गुस्ताखी कर रहे हैं एहतजाज महज काफी नहीं जरूरत इस बात दी है एहतजाज भी कर मेरे नबी दी मोहब्बत दा इजहार भी कर और लोगों कुरान दी बेहुरमती काफरां कीती कुरान दी बेहुरमती काफरां कीती उन्हां अग लगाई उन्हां वरके पाड़ के सरेआम बाजारां च सुट्टे उन्हां माज़ अल्लाह कुरान अपनियां नालियां च सुट्टे काफरां ने यूरोप ममालक दे अंदर कुरान दे औराक अपने गटरां च सुट्टे मैं पुछना तू कुरान नूं किन्ना कु सीने लगाया अगर उन्हां कुरान दी तौहीन कीती चाहीदा ते ए सी ना असी जेड़े कुरान नहीं पढ़ते असी कुरान पढ़न लग पैंदे असी कुरान समझन लग पैंदे असी कुरान नाल मुहब्बत पहले तो ज्यादा कर दे असी कुरान नाल प्यार पहले तो ज्यादा कर दे मगर नहीं ओ कुरान नु चला रहे ने असी एहतजाज करने आ घर बह के उन्हां दियां ही फिल्मां वेखने आ ओ कुरान नु नालियां च बहा रहे ने असी एहतजाज करने आ बाद दा वक्त घर बह के उन्हां दे ही प्रोग्राम वेखने आ उन्हां दे बनाए ड्रामे वेखने आ उन्हां बनाइया फिल्मा वेने जो एहतजाज होएगा मैनु दसो एहतजाज कितना को असर अंदाज होएगा महाद एहतजाज काफी नहीं अगर तू एहतजाज करना है हुरमत रसूल दे दिफा वास्ते आना मेरे नबी दी मोहब्बत का इजहार भी ते करके वखा तेरे सिर तो लेके पैरों तक तेरे हर उदब तो नबी दी मोहब्बत छिलकनी चाहिए नबी दी मोहब्बत का इजहार होना चाहिए तेरे सिर दे वाल मेरे नबी दी मोहब्बत का इजहार करन तेरे चेहरा मेरे नबी दी मोहब्बत का इजहार करे तेरा लिबास मेरे नबी दी मोहब्बत का इजहार करे तेरा चाल चलन मेरे नबी दी मोहब्बत का इजहार करे तेरा अकीदा मेरे नबी दी मोहब्बत का इजहार करे तेरा कारोबार मेरे नबी दी मोहब्बत का इजहार करे तेरा लेन देन मेरे नबी दी मोहब्बत का इजहार करे तेरी गमी तेरी खुशी मेरे नबी दी मोहब्बत का इजहार करे फिर पता लगे तू मुसलमान है फिर पता लगे तेनू नबी पाक नाल प्यार है ओए अगर असी सारे मुसलमान इंज करके नबी अली सलाम दी मोहब्बत का इजहार करके आपकी हुरमत दे दिफा वास्ते कट्टे हो जाइए रब्बे काबा की कसम उठा के कहना मशरक तो लेके मगरब तक शमाल तो लेके जनूब तक किसी की जुरत नहीं कि मेरे पैगंबर की तोहीन कर जाए सल्तनत उस्मानिया तारीख उठा एदा तकरीबन आखिरी खलीफा जिदों मसनद खिलाफत दे बैठे ते फ्रांस के अंदर उस वक्त भी एक गुस्ताखी हुई मेरे पैगंबर अलैहिस्सलाम दे ऊपर एक ड्रामा बनाया गया
और उस ड्रामे नू थिएटर विच चलाने दीआं तैयारियां ने खलीफा है सल्तनत उस्मानिया नू खबर होई इन्हें पैगाम लिखवा दिता अगर आज रात ये ड्रामा फ्रांस ते चलिया सुबह असी तुहाडे ते हमला कर देंगे। रातों रात ड्रामा बंद होया और उन्होंने माजरत की थी। आज इथे क्यों नहीं इंज हुंदा, क्यों नहीं साडे साहिबे इक्तदार हुक्मरान एलाने जिहाद क्यों नहीं करते, एलाने जंग क्यों नहीं करते। असा समझे सड़कां ते एहतजाज काफी है, ओना समझे असेंबली च बह के एहतजाज काफी है, और नहीं मेरे दोस्तों एहतजाज काफी नहीं, अमल दी जरूरत है, अमल दी जरूरत है, अमल दी जरूरत है। अमल ना होएगा तेरे एहतजाज दा कोई फायदा नहीं। आज तू चाहे तेरा एहतजाज मुअस्सर होए फिर आ वेख ना मेरे नबी दी मोहब्बत दा इजहार कर। केड़ी मोहब्बत? आ मेरे रब ने आख्या नहीं कुरान दे अंदर, मौला फरमांदे ने कुल इन काना अबाउकुम व अबनाउकुम व इखवानकुम व अज़वाजकुम व अशीरतकुम व अमवालुन इक्तरफ्तुमूहा व तिजारतुन तख्शौन कसादहा وَمَسَاكِنُ تَرْزَوْنَهَا أَحَبَّ إِلَيْكُمْ مِنَ اللَّهِ وَرَسُولِهِ وَجِهَادٍ فِي سَبِيلِهِ فَتَرَبَّصُوا حَتَّى يَأْتِيَ اللَّهُ بِأَمْرِهِ وَاللَّهُ لَا يَهْدِي الْقَوْمَ الْفَاسِقِينَ। अल्लाह फरमांदे ने है मेरे महबूब पैगंबर जनाब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कह दियो अगर एक पासे तुहाडे बाप होन, एक पासे तुहाडियां मामा होन, एक पासे तुहाडे भरा होन, एक पासे तुहाडियां भैणां होन, एक पासे तुहाडियां बीवियां होन, ए बीवियो एक पासे तुहाडे खामंद होन, एक पासे तुहाडा कुंभा कबीला होए, एक पासे तुहाडियां तिजारतां होन, एक पासे फैक्ट्रियां होन, एक पासे कारखाने ते दुकानां होन, एक पासे कोठियां ते बंगले होन, एक पासे सारी दुनिया दा मालूमता होवे और दूजे पासे अल्लाह होए, अल्लाह दे पैगंबर जनाबे मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम होन, अल्लाह दी राह दे अंदर जिहाद करन दा अमल होए। फरमाया अगर तुसी अल्लाह दे अजाब तो बचना चाहते हो फिर तुहानू सारी दुनिया नालों ज्यादा अल्लाह नाल मुहब्बत करनी होएगी। अगर तुसी अल्लाह अज़ाब तो बचना चाहते हो फिर तुहानू सारी दुनिया तो ज्यादा नबी अलैहिस्सलाम नाल प्यार करना होएगा। अगर तुसी अल्लाह दे अज़ाब तो बचना चाहते हो फिर तुहानू सारी दुनिया दी मुहब्बत नालों जिहाद नाल ज्यादा प्यार करना होएगा। फरमाया अगर तुसी अल्लाह नाल सारी कायनात तो वध के मुहब्बत नहीं करोगे, अगर रसूलुल्लाह नाल सारी कायनात तो वध के मुहब्बत नहीं करोगे, अगर अल्लाह दी राह दे अंदर जिहाद नाल सारी कायनात तो वध के मोहब्बत नहीं करोगे, फतर रब्बसू हत्ता याती अल्लाह भी अमरे ही, फिर इंतजार करो अल्लाह दा अजाब तो आते ते किदो को नाजल हुंदा है। और पता लगा अजाब तो बचन वास्ते मेरे नबी नाल सारी कायनात तो वध के प्यार करना होएगा। और सही बुखारी दी रवायत ला यूमिनु अहदुकुम हत्ता कूना हत्ता इलैही मिन वालिदेही व वलदेही व नास अजमईन। फरमाया मोमिन तुसी तां बनोगे जे तुसी अल्लाह दे जे तुसी सारी कायनात तो बद के मां बाप नालों औलाद नालों बहना भाइया नालों कबीले नालों बरादरी नालों खानदान नालों सारी दुनिया नालों अगर बद के मेरे नबी नाल मुहब्बत करोगे फिर मोमिन बनोगे, वगरना मोमिन बन सकते? बोलो बन सकते? ओए हदीस दे ए मंबा है ए मदरसा जिते हदीस पढ़ाई जाती है, तुहानू हदीस दी समझ इत्थे बह के नहीं आ रही? और जे तुसी सारी कायनात तो वध के मेरे नबी नाल प्यार नहीं करोगे तुसी मोमिन बन सकते? नहीं बन सकते। आ
आयत पढ़िए हदीस सुनाइए इन्हां दोवां दी रोशनी च आओ मैं भी वेखा तुसी भी वेखिए क्या असी मोमिन हाँ क्या साडे दिल विच रसूल अल्लाह दा प्यार है क्या असां अल्लाह दे रसूल दी खातर गलत रस्म रिवाज गलत तरीके छड्डे क्या असां अल्लाह दे रसूल दी मुहब्बत दी खातर किताब और सुन्नत दी मुखालफत छोड़ी किवें साडे एहतजाज असर करनगे किवें साडे एहतजाज काफी होंगे मैनू इत्थे बैठ के याद आया साडे शेख मोहतरम हजरत हाफिज अब्दुल मन्नान नूरपुरी कहो रहमतुल्लाह यार आखो यार रहमतुल्लाह यार अल्लाह साडे उस्ताद मोहतरम दी कबर नू अल्लाह नूर नाल भर दे उची आखो ओए कम अज कम दुआई कर छड़िया करो अल्लाह साडे इन्हां बजुर्गां नू जन्नत च आला मुकाम अता फरमाए ओ फरमाया करदे सन असी अज नारे लाने हैं इस्लाम लाओ इस्लाम लाओ इस्लाम लाओ आंदे सन आसान तरीका है असी सारे मुसलमान बन जाइए शाम का सूरज डुबन तो पहला इस्लाम आ जाएगा असी बनने हैं मुसलमान असी चाहते ही नहीं इस्लाम आए मजमूई बात कर रहे हैं वगरना असी सुबह तो लैके शाम तक इस्लाम दे अमल करिए केड़ी ताकत है जेड़ी शाम तक पाकिस्तान इस्लाम दे निफाज नू रोक सके अल्लाह अल्लाह असा मुहब्बत रसूल का नाम महद एहतजाज रख छड़िया मुहब्बत रसूल महद एहतजाज नहीं मुहब्बत रसूल है मेरे नबी का एक एक कौल एक एक फेल मेरे पैगंबर का एक एक अमल नोट कर ओदे मुताबिक अपनी जिंदगी बसर कर ऐ है अवाम दे एहतजाज दा तरीका इस तरीके नाल एहतजाज कीता जाए फिर क्यों नहीं ए सफीर निकलदा ते क्यों नहीं गुस्ताखे रसूल फांसी ते चढ़दे जरूर चढ़नगे असी चढ़ाइए ते सही हां एक एहतजाज अहले इक्तदार दा बात मैं मुका रहा आखिरी बात आखिरी पॉइंट एक एहतजाज अहले इक्तदार दा और अहले इक्तदार दा एहतजाज वो ही है जेड़ा असी नारा मारने हैं गुस्ताखे रसूल की सजा सर उची बोलो गुस्ताखे रसूल की सजा सर तन से जुदा जिदा कीदा सारे बोलो गुस्ताखे रसूल की सजा सर पर एक काम कीदा है एक काम शहबाज शरीफ साहब का एक काम नवाज शरीफ साहब का एक काम इमरान खान दा एक काम सरदारी दा एक काम हुक्मराना दा और एक काम मेरे नबी ने करवाया क्यों जी काब बिन अशरफ यहूदी ने मेरे नबी दी गुस्ताखी की थी ते मेरे पैगंबर अली सलाम ने हजरत मुहम्मद बिन मसलमा रजी अल्लाह ताला अन्हु नु भेजिया काब बिन अशरफ यहूदी गुस्ताखे रसूल है कतल करवा दिता गया एक होर मैं गल सुनावा हजरत अब्दुल्लाह इब्ने उम्मे मक्तूम कहो रजी अल्लाह हो उचिया को रजी अल्लाह हो ताला नो ऐ मोहब्बत रसूल जेड़ी सिहाबा ने करके वखाइए सिहाबा ने गुस्ताखे रसूल दा अंजाम मेनू तेनू दसिए अजमत सिहाबा कॉन्फ्रेंस से जान वालिया आई मेरे पैगंबर दी हुरमत दा दिफा इंज हुंदा है हजरत अब्दुल्लाह बिन उम्मे मक्तूम दी एक उम्मे वलद है एक लौंडी है जिस लौंडी तो इन्हां तो अल्लाह ने बेटे बच्चे भी अता कीते ने ए है काफिरा ए नबी पाक दी शान विच गुस्ताखी कर दिए तोहीन कर दिए एक दिन हजरत अब्दुल्लाह इब्ने उम्मे मक्तूम रजी अल्लाह ताला अन्हु गुस्सा आया वो अपनी उम्मे वलद नु उम्मे वलद कौन है औलाद दी मां अपनी औलाद दी उची बोलो अपनी औलाद दी कतल कर दिता की कर दिता सारे बोलो कतल कर दिता दसिया ए वे उम्मे वलद जांदी है जाए औलाद जांदी है जाए मां बाप जांदे ने जान भैन भरा जांदे ने जान सारी दुनिया जांदी है जाए अर्श वाला रब ना जाए मदीने वाला मुस्तफा ना जाए अज मेरे तेरे च किन्ना को अमल है साडे दिल विच किन्नी को मुहब्बत है और फिर एक आखिरी बात खाना काबा
ये केड़ा केड़ी जगह है जिन्हों मेरे रब ने की आखिया है? आमेना की आखिया केड़ी जगह? अमन वाली। इथे बाप दा कातल सामने आ जाए उन्हों बंदा हरम ते इस खाने काबे दे अंदर कतल कर सकदा नहीं। इथे भरा दा दुश्मन सामने आ जाए उन्हों कतल कीता जा सकदा नहीं। अमन वाली जगह, पर ए अमन वाली जगह दे अंदर मेरे नबी दे गुस्ताख नू अमन मिल सकदा? सारे बोलो मिल सकदा। एक गुस्ताखे रसूल है इब्ने खतल। मेरे पैगंबर अली सलाम फरमांदे ने इब्ने खतल काबे दे गुलाफ दे पर्दियां दे अंदर लटकया छुपया भी नजर आए उन्हों कतल कर दिया जे। मेरे पैगंबर अली सलाम ने दसिए गुस्ताखे रसूल खाने काबे दे अंदर भी महफूज रह सकदा? ओ साडे हुक्मरानो सुनो, फसाद बर्पा न करो, होश दे नाखून लवो। ए तुहाडा कम में गुस्ताखे रसूलां नू सजा देना, ए तुहाडा कम में गुस्ताखे रसूलां नू मुलक बदर करना, ए तुहाडा कम में गुस्ताखे रसूलां नू करार वाकई सजा देना। अगर तुसी अपने इस हक नू नहीं समझोगे, अगर तुसी ये अमल नहीं करोगे, फिर अवाम नास उठेगी, फिर तुसी आखोगे फसाद बर्पा होया, फिर तुसी आखोगे फसाद कर दिते। ए तुहाडा कम में गुस्ताखे रसूल दी सल्तनत तो जुदा कीता जाए, और अवाम दा कम में मेरे नबी नाल अमली तौर ते मुहब्बत दा। उची बोलो, करांगे इंशाल्लाह। ओ करांगे क्यों जी? मैं जड़ी गल कीती है, ते थोड़ी जी मुख्तसरी समझान दी कोशिश कीती है। महद नारे मारन नाल गल बननी, सड़कां ब्लॉक करन नाल गल बननी, रोड ब्लॉक करन नाल गल नहीं बननी। गल बननी है नबी पाक दी हदीस ते अमल करन नाल, गल बननी है नबी पाक दी सुन्नत ते अमल करन नाल, गल बननी है नबी पाक दे फरामीन ते अमल करन नाल। इंशाअल्लाह अगर सारे मुसलमान मेरे पैगंबर नाल इंज करके मुहब्बत दा इजहार करन, फिर दुनिया दे अंदर किसे नू जुरत नहीं होएगी कि कोई मेरे पैगंबर दी शान विच गुस्ताखी कर सके। अल्लाह मेनू तुहानू इंज दा किरदार अपनाण दी तौफीक अता फरमाए। ए मैनू किसे भाई रुका दिता है, मेरे मजमून दे मुताबिक ते नहीं जे आखो ते सुना दे, ते नहीं ते नहीं, ए ते नहीं मैं सुना सकदा, ए फिर से इंशाअल्लाह। अल्लाह तुहानू जदाए खैर दे। अल्लाह मेनू तुहानू किताब व सुन्नत ते अमल दी तौफीक अता फरमाए। अल्लाह मेनू तुहानू सही मान नबी पाक नाल मुहब्बत करन वाला मुसलमान बनाए। सुभान रब्बिका रब्बिल इज्जती अम्मा